भैया बहनों, हमारे बालकों में 2-3 दिनों से बुखार आ रहा हो, बुखार न जा रहा हो कतई, और खांसी बहुत हो गई है ना, और दवाई से जान आ रही है खांसी। तो आज हमने दोपहर चूरन बनाओ, देखो जो हल्दी है और क्या कहते हैं जामे काली मिर्चा हैं और क्या कहता है अजवान है और नमक है पर वो, और गर्म पानी से फंकी मारी तो क्या कहते हैं खांसी ज्यादा आएंगे ना। हमको तो हंसी आ रही, हमारी वीडियो लाइक कर दी, शेयर कर दी, कमेंट में बताइए सही है।